तो आज के वीडियो में हम लोग एडवांस क्रॉस डिस्कस करने वाले हैं। तो आज हम लोग एडवांस क्रॉस डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करना है, एडवांस क्रॉस सॉल्व करने से पहले हम लोगों को कलर स्क्रीन याद रहना चाहिए। जैसे ग्रीन के अपोजिट हम लोग का ब्लू है, जैसे ऑरेंज का अपोजिट हम लोग का रेड है। जैसे जो ग्रीन है, ग्रीन के राइट साइड में कौन सा कलर है, ग्रीन के राइट साइड में हम लोग का ऑरेंज है। फिर ग्रीन के लेफ्ट साइड में कौन सा कलर है, ग्रीन के लेफ्ट साइड में हम लोगों का रेड है। तो हमको पूरा कलर स्कीम हम लोगों को याद रहना चाहिए। बिगनर्स में तो हम लोग क्यूब को कैसे सॉल्व करते थे, सबसे पहले हम लोग जो वाइट है उसको नीचे बॉटम में कर लेते थे, और ऊपर हम लोग का येलो है तो हम लोग सिंपली क्या करते थे, यहाँ एच पीस पर हम लोग पहले वाइट लाते थे। जैसे यहाँ पर आ गया वाइट, यहाँ पर वाइट आ गया, बोलते थे हम लोग का यहाँ पर वाइट आ गया, यहाँ पर हम लोग का वाइट आ गया। तो हम लोग ऐसे कर लेते थे। और जो ग्रीन वाला जो इसका एच पीस है उसे ग्रीन से मैच करते थे। पहले हम लोग ग्रीन से मैच होगा, उसके बाद हम लोग एक बार नीचे कर देते थे, फिर इसको नीचे कर देते थे, फिर इसको हम लोग ब्लू से मैच करके इसको नीचे कर देते थे और इसे नीचे कर देते। तो हम लोग का बॉटम में क्रॉस बन जाता है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा लेंदी है और बहुत ज़्यादा टाइम टेकन है, इससे आपका ज़्यादा समय नुकसान होता है। तो आज हम लोग बॉटम में क्रॉस सीखने वाले हैं। इस तरह भी आपको क्यूब को सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा इसमें टाइम है। बिगिनर्स मेथड से मैं आपको बताया हूँ क्रॉस सॉल्व करना, लेकिन आज हम लोग एडवांस क्रॉस सीखने वाले हैं। तो आज हम लोग बॉटम में क्रॉस सीखने वाले हैं, एडवांस क्रॉस। तो सिंपली हम लोग क्या करना है, जैसे हम लोग का ये ग्रीन वाला है, इसको एक बार ऐसे नीचे कर देंगे, हो जाएगा। फिर इसको नीचे कर देंगे तो हम लोग का ये वाला बन जाएगा। हमको पता है कि ग्रीन के बाद हम लोग का ऑरेंज आता है, और ऑरेंज के बाद हम लोगों का कौन सा कलर आता है, ब्लू आता है। तो ब्लू हम लोग को देखना कहाँ पर है, ब्लू हम लोग को यहाँ पर है। तो सिंपली हम इसको अलाइन करके और इसको सिंपली नीचे कर सकते हैं। उसके बाद इसको हम लोग नीचे कर देंगे और हम लोग का बॉटम में क्रॉस ईजिली बन जाएगा। अब मैं कई सारे एग्जांपल आपको बता देता हूँ। एक के हिसाब का इस तरह भी मिल सकता है कि ये तीनों एच पी तो सही जगह एक के हिसाब का इस तरह भी मिल सकता है कि इसको एक बार हम लोग नीचे करेंगे तो सही से अरेंज नहीं होगा। तो सिंपली हम लोग को इसको यहाँ पर रखना है। अगर हम लोग का यहाँ पर रहता था तो सिंपली इस तरह अरेंज कर देता। हम लोग को यहीं पर इसको यहाँ पर इंसर्ट करना। तो कैसे इंसर्ट करेंगे, 2000 को उधर कर देंगे, फिर वापस इसको नीचे कर देंगे, फिर वापस इसको उधर मूव कर देंगे, और लास्ट में हम लोग इसे मूव कर देंगे। तो हम लोग का क्रॉस ईजिली बन जाएगा। तो आप इस तरह भी केस, आपको इस तरह का भी केस मिल सकता है। एक केस आपका इस तरह भी मिल सकता है कि दो एच पीस तो सही जगह लगे हुए हैं। जैसे रेड का एच पीस इसका सेंटर पीस से मैच है, इसका सेंटर पीस से नहीं मैच है, और इसका भी सेंटर पीस से मैच है। तो सिंपली हम लोग क्या करना है, जो दो सेंटर पीस अपने सेंटर जो दो एच पीस हैं, अगर जो सेंटर पीस से मैच हैं उसको सिंपली हम लोग ऐसे कर लेना, और जो नहीं मैच है उसको आमने सामने करना। जैसे वाला एच पीस इसके सेंटर पीस से नहीं मैच है, और ये इसका भी एच पीस इसके सेंटर पीस से नहीं मैच है। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करना है, सिंपली हम लोगों को M2 कर देना है, M2 प्राइम करना है, फिर U2 कर देना है, फिर हम लोग को M2 प्राइम कर देना है। तो ये जगह बदल लेंगे और ईजिली हम लोग का सॉल्व हो जाएगा। आज के वीडियो में हम लोग एडवांस क्रॉस डिस्कस किए हैं, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग F12 के कुछ केसेस हैं जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूँगा। अब मैंने कई एग्जांपल भी आपको सॉल्व करके दिखाया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।